ये कहानी 1971 की पाक भारत जंग के दौरान बहरी महाज पर होने वाले गैर मामूली मार्के की रुदाद है, जब पाकिस्तानी आबदोज हंगोर ने भारतीय पानियों में इंडियन नेवी के बहरी जंगी जहाज खुखरी को उसके अमले समेत समंदर बुर्द किया, जबकि दूसरे बहरी जंगी जहाज किरपान को भी मफलूज किया। दूसरी जंग अजीम के बाद किसी भी रिवायती आबदोज का बहरी जंगी जहाज को तबाह करने का यह पहला वाकया है जो बहरी अस्करी तारीख में सुनहरे हरूफ से लिखा गया है। Possible contact on bearing 060, sir. Classify the contact. Contact on bearing 060 classified as single shaft, 5 blade, making 120 RPM, speed 12 knot with TPK 10, probably warship, sir. Captain, sir, contact on sonar bearing 060, seems to be a warship. Sir, signature matches with INS Tarkar, sir. Plot and estimate contact. Contact plotted, TMWC, contact is from 060, heading towards 090 towards Karachi. Stay course, 090. Steer course 090. Prepare to come to scope depth. Prepare to come to scope depth. Ready to come to scope depth, sir. Captain, sir, ready to come to scope depth. 14 meter. Set depth 14 meter. 10 up 14 meter. Gap 26 meter, sir. 24, 22, 20, 18, 17, 16, 15. Depth 14 meter, sir. Scope clear. Contact visual on bearing 060. Range approximately 14,000 yards. Prepare tube number 1 with torpedo 01. Prepare tube number 1 with 01 torpedo. Make ready tube number 1. Tube number 1 ready, sir. Set final range to 4,000. Set final range to 4,000. Send action to tube number 1. Action received, sir. Send SBL to tube number 1. Tube number 1 stood 2. Repeat final parameters. Weapon parameters, depth 40 meters. Weapon bearing 060. Target bearing 040. Weapon ready to launch, sir. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Tube number 1. Shoot. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Tube number 1. Shoot. Weapon away, sir. Roger that. Weapon on bearing 266, sir. No, 180, 160, 140. Weapon achieved, headed from sonar, sir. Sir, weapon missed the target. Sir, on bearing 060, seems to be a depth charge. Sir, we have been detected. Sir, depth charge achieved, coming strong. Coming stronger. Rig the ship for depth charges. All personnel, brace for impact. Boys, shabash. Better luck next time. You have been detected. This means you are dead. Class dismiss. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بیٹا لیفٹیننٹ کمانڈر ہادی سے بات ہو سکتی ہے؟ آنٹی وہ بھی بزی ہیں، وہ فارغ ہوتے ہیں میں ان کو آپ کو بتا دیتا ہوں. بیٹا جیسے ہی وہ فری ہو کر آئے اسے میری بات کروا دینا، میں اس کی ماں بات کر رہی ہوں. جی آنٹی، بالکل پریشان نہ ہو، میں ان کو انفارم کر دوں گا. ٹھیک ہے بیٹا، اللہ حافظ. جی السلام علیکم. احسن. یس سر. کل کی ٹریننگ کا کیا ٹاپک؟ ٹارپیڈو سر. ٹارپیڈو یار، اس کی پریزنٹیشن بنا لینا. اوکے سر.
Sure. Let me know. Assalamu alaikum, sir. Walaikum salam. How are you? How are you doing your game? Absolutely fantastic, sir. MashaAllah, as usual, you have done exceptionally well in your written examination also. Thank you, sir. Yeah, jitni dedication tum Navy walon ko dikhata hai, thoda ghar mein bhi dikha diya agar. Kyun? Kya hua, sir? Yeah, idhar tum war games mein busy the. Udhar tere ghar se calls pe calls aa rahi thi. Jaate hue unhe bata diya agar, wo pareshan ho jate hain. Hum ghar walon ko bhi to aadat daal leni chahiye na. You know how things are over here. Tum bhi sahi keh rahe ho. Hamara life style thoda aisa hai. Samajhte hain, unhe thoda waqt lagega. Lekin ab aa gaye ho to unhe call back kar lenge. जी नहीं जी, आ गया घर से फोन. ओके, कह रही हूँ. थैंक यू सर. जी सामरिक मम्मी. वालेकुम सलाम. कहाँ हो हादी? मुसलसल तुम्हारा फोन ऑफ जा रहा है. परेशान करके रख दिया तुमने तो. ट्रेनिंग पे था अम्मी, पता तो है आपको. क्यों बिना वजह परेशान हो जाती? परेशानी की बात है तो टेंस हो रही हो ना. समीरा से तुम्हारी बात हुई? समीरा से? नहीं तो क्या हुआ? उसने रिश्ते से इनकार कर दिया. हादी, तुम सुन रहे हो ना? जी. ये लो, एक बार फिर सोच लो समीरा. बहुत अच्छा रिश्ता है. बहुत बार सोच लिया, बहुत बार बता दिया आपको. I've made up my mind, taken a final decision. जल्दबाजी में और जज्बातीपन में तुमने ये फैसला किया है. हादी बहुत अच्छा लड़का है. जानती हूँ, बहुत अच्छा लड़का है, फ्यूचर भी बहुत ब्राइट है. अगर मुझे उसके साथ अपना फ्यूचर नजर नहीं आता, व्हाट कैन आई डू अबाउट इट? यू नो ना कि होगा वही जो तुम चाहती हो. पर एज योर मदर आई फील कि मैं तुम्हें एडवाइस तो दे सकती हूँ ना. एक लाइफ पार्टनर में जो जो खूबियां होनी चाहिए ना, जहादी में नजर आती है. और उसका साथ होगा ना. साथ साथ ही तो नहीं होगा, सब होगा, साथ नहीं होगा. आधी जिंदगी तो सब मेरिनर साहब समंदर के नीचे गुजार देंगे, मुझसे दूर. मुझे ऐसी इंतजार भरी जिंदगी नहीं गुजारनी मामा. ऑल राइट, जैसे तुम्हारी मर्जी. मगर वो एक बार तुमसे मिलना चाहता है तो इनकार मत करो, मिल लो. वैसे आपका फेवरेट हादी has got quite a twisted sense of romance. आपको पता है उसने मुझे मिलने के लिए कहाँ बुलाया? Guess. Navy Museum. I like museums. और मुझे लगा तुम कभी हेलो नहीं बोलोगी. आखिरी बार बाय कहने के लिए हेलो कहना जरूरी है. देखो हादी, द सिचुएशन इज अ बिट ऑकवर्ड फॉर मी. आई नो तुम्हें अच्छा नहीं लग रहा कि मैंने तुम्हें इनकार किया है, मगर एक सबमरीनर की जिंदगी में शामिल हो उसका इंतजार करना मंजूर है. इंतजार ही तो किया है. तुम्हें याद नहीं है
जब से हम मिले हैं तब से इंतजार ही तो किया मैंने। तुमसे बात करने के लिए, तुमसे मिलने के लिए। देखो हादी, जस्ट बीइंग प्रैक्टिकल यार, मैं आज की लड़की हूँ, आज मैं जीती हूँ। आई एम मोर कंसर्न्ड अबाउट माय फ्यूचर, मुस्तकबिल की परवाह है मुझे, सोचती हूँ मैं उस बारे में। Really? और माजी? जो बीत गया उसमें जीने का क्या फायदा? लेकिन इसको भूल जाना भी तो दानिशमंदी नहीं ना। जिसका माजी नहीं होता उसका मुस्तकबिल क्या मायने रखता है? देखो, I have made up my mind. If you love me, if you wanna stay with me, तुम मेरा साथ चाहते हो तो तुम्हें नौकरी की नामुमकिनात के बारे में बात नहीं होगी। देखा, तुम्हारे लिए नौकरी मुझसे ज्यादा अहम है। हाँ, शायद इसलिए क्योंकि मेरे लिए एक नौकरी नहीं है, जिंदगी है मेरी। जी, ये लोहे से बना होल से जिंदगी कहते हो तुम? जिंदगी है ये तुम्हारी? बस नजरिए का फर्क है समीरा, तुम्हारे लिए महज एक खोल की तरह, बिल्कुल मेरी तरह, और मैं उसको जीता जाता महसूस करता। मेरे लिए ये जिंदगी मकसद, कुर्बानी और उम्मीद से भरपूर एक मुकम्मल दुनिया। ऐसा क्या है इसमें? ये हंगोर है। पता है, बचपन में जब मैं यहाँ आता था ना तो घंटों उसको देखता जाता था, इसको छूता था, इससे बातें करता था। फिर जैसे जैसे इसको जानता गया, मेरी हर सोच इससे जुड़ने लगी। मैंने तभी डिसाइड कर लिया था कि मैं नेवी ज्वाइन करूंगा, एक सबमरीन में बनूंगा। मैंने बन के दिखाया। तो इस सब में मैं कहां से आ गई जनाब? मुझसे दोस्ती करना, पसंदीदगी का इजहार करना, मेरी मम्मी को मेरे घर भेजना, तुम जानती हो समीरा, तुम्हारी फितरत बिल्कुल समंदर जैसी, आसानी से किसी को कबूल नहीं करती, अपनी हर लहर के साथ वापस बाहर ढकेल देती। लेकिन जब अपनाने पे आए तो अपनाइयत की वो सतहें कम नहीं करती। शायद इसलिए तो मुझे पसंद आ गई। और मुझे मालूम है, बल्कि यकीन है कि तुम मेरे साथ और मैं तुम्हारे साथ हमेशा खुश रहूंगा। क्या हो तुम हादी, एक बार खुद तय कर लो। कोई शायर या फिर कोई चेहरा शनास नजूमी, या फिर बस एक सबमरीन। रफ्ता रफ्ता सब समझ जाते, मगर अब अगर मगर का क्या फायदा? अब क्या फायदा तुम्हें और तुम्हारी इस फेवरेट हंगूर को जानने का? अब तो मैं फैसला कर चुकी हूँ। ठीक है, ना मैं तुम्हारे डिसीजन की रिस्पेक्ट करता हूँ, बाउंड नहीं करूंगा तुम्हें। लेकिन हाँ, ये
ये अंगूठी तुम रख लो। ये मैं कैसे ले सकती हूँ? ये तो एंगेजमेंट रिंग है। एग्जैक्ट, इट इज एन एंगेजमेंट रिंग। आज तुम्हारे लिए बनवाई थी ना, किसी और की उंगली पे जचेगी नहीं। और तुम्हारे लिए ये एक मेटल के बेजान दायरे से ज्यादा अहम है। Just like me. इसको मेरी खुशी के लिए अपने पास रख लो। तुमने जो सुनना था मैंने वो कहा नहीं, मैंने जो कहना था तुमने सुना नहीं, मैं ना कह सका तू ना सुन सका, मैं ना कह सका तू ना सुन सका। एक गिला है तुमसे हाँ मगर गिला नहीं, तुमने जाते जाते मुड़ के भी तका नहीं, मैं ना कह सका तू ना सुन सका। मिला ही हादी से, क्या कहा उसने? पता नहीं। बंधा है जो सफर तुझको क्या पता, बताए बेखबर आँख नम ना रहे गम ना रहे, तेरी मोहब्बत फर्ज है, मिट्टी का मुझ पे कर्ज है, पलकों पे रखा है ख्वाब तेरे नाम का, ओ यादों से हो खाली दिल वो किस काम का, आंख भर गई दिल भी भर गया, आंख भर गई दिल भी भर गया। हादी, हादी, आर यू हियर? सर, सर, Oh man, this flu is killing me. What are your plans for Sunday? Mm-hmm. ये क्या? हाँ? तस्वीर है, देख लो। यार, not again, mama. Listen, तुमने हादी से शादी करने से इनकार किया था ना, ये तो नहीं कहा था ना कि शादी नहीं करोगे? मगर ऐसे तो और कैसे होती है अरेंज मैरिजेस? मैं इतनी जल्दी क्या है, मुझे समझ नहीं आ रही। व्हाट्स द हरी? मैंने नोटिस किया है कि तुम जब से हादी से मिलकर आई हो ना, यू नॉट योरसेल्फ। जी परेशान लग रही हो मुझे। अगर एक फैसला कर लिया है तो स्टिक टू इट, एक्सेप्ट इट एंड मूव ऑन।
जितनी जल्दी आगे बढ़ोगी ना तुम्हारे लिए बेटर होगा। अच्छा लड़का है, बाहर रहता है, बिल्कुल वैसा है जैसा तुम चाहती हो। आपको इससे पता वो कैसा लड़का है? फाइन देन बी लाइक दैट। इफ यू डोंट ट्रस्ट मी तो तुम बच्चों के पास वो है ना जासूसी करने का आला फेसबुक, गो एंड चेक हिज प्रोफाइल। मुझे नहीं करनी कोई जासूसी। समीरा अम्मा अच्छा देख लेती हूँ ना, कहा है प्रॉमिस देख लूंगी। अच्छा मैं अस्का की तरफ जा रही हूँ, गो गो प्लीज। कुछ चाहिए? नो नथिंग। खुदा हाफिज़। मैंने नोटिस किया है कि तुम जब से हादी से मिलकर आई हो ना यू नॉट योरसेल्फ। अगर एक फैसला कर लिया है देन स्टिक टू इट, एक्सेप्ट इट एंड मूव ऑन। तुम्हारे लिए महज एक खोल की तरह और मैं उसको जीता जाता महसूस कर रहा हूं। कैसी लग रही हूँ मैं? बहुत हसीन। कभी ऐसा हुआ है कि तुम प्यारी ना लगो? आपको तो अच्छी ही लगती हूँ। पता नहीं उन ऑफिसर्स की वाइफ्स को कैसी लगूंगी, मुझे तो बहुत घबराहट हो रही है। अरे इसमें घबराने वाली इतनी क्या बात है, सब फैमिली जैसे ही है, कि फैमिली से बढ़कर है। तभी इतना टाइम लगा है ना मुझे यहाँ बुलाने में। तैयार हो गई हैं आप? चलें? चलें। संभाल के। अरे बच्चा ध्यान से देख के। अरे फ्रॉक देखो कितना प्यारा, ओह चोट ना लग जाए। कंफर्टेबल? मैंने खाने का बोला बस बोला था। आइए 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 दावत के स्पेशल गेस्ट तो अब आए हैं। तुम्हारी हीरोइन तो तस्वीर से ज्यादा खूबसूरत है। देखा क्या कहा था मैंने, ऐसी घबरा रही थी। घबरा रही थी क्यों? नहीं वैसे तो ऐसे ही बोल रहे हैं। नहीं भाभी मैंने इसे कहा कि भाभी बहुत स्ट्रिक्ट हैं, वही तुम्हारी ट्रेनिंग करेंगे। डराने की क्या जरूरत थी, जला थोड़ी ना है। नहीं भाभी थोड़ा रोक तो रखना पड़ता है ना, आखिर यही इसका ससुराल। अगर मुझे पता होता ना कि शादी के एक साल बाद बुलाकर भी आप मेरे साथ यही करेंगे तो मैं आती ही नहीं। नाराज कर दिया ना धुरन, तुम्हारा बैटल ग्राउंड नहीं है, नेवल ऑफिसर्स रेजिडेंस है और यहाँ देखभाल के चलते हैं। ठीक करो मैंने? बिल्कुल सही कहा। अरे भाई तुम लोग खुद ही सब कुछ तय कर लोगे या दुल्हन को हम बुजुर्गों से भी कोई मिल पाएगा? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, खैर मुबारक। माशाल्लाह चश्मे पहन लो, बैठो ना बेटा।
भाई तुम तो बड़े छुपे रुस्तम निकले, ऐसी कोई प्यारी सी मेरे अलाउद्दीन के लिए भी ढूंढ दो। तुम्हारी कोई बहन बहन नहीं है क्या? Excuse me, भाभी सीओ साहब किधर? हाँ भाई बातें तो होती रहेंगी, ये बताएं आपकी हंगोर की फ्रांस में ट्रेनिंग कैसी रही? बात तो पुरानी हो गई है लेकिन पुरानी बातों के भी कुछ किस्से होते हैं। बहुत अच्छी यादें वाबस्ता है हमारी ट्रेनिंग से। इनफैक्ट जितनी जबरदस्त ट्रेनिंग थी हंगोर उससे भी ज्यादा जबरदस्त। हंगोर ज्यादा जबरदस्त है, इवन मोर देन गाजी। सर हुसैन तो दोनों का ही जबरदस्त है, अब ये मोहलिक कितना है इसका मजा तो दुश्मन 65 की जंग में गाजी की सूरत में चखी चुका है। वेरी वेल पुट। और इस बार सर हंगोर की बारी है वार की, इसीलिए तो आपकी ट्रेनिंग पर ज्यादा तवज्जो दी जा रही है। खैर बातें तो होती रहेंगी, ये बताएं कि उस वक्त आपने कोई गोरी भी देखी या समरीन देखकर ही खुश होते रहे? सर लाउटिंग पर एक गोरी का दिल आ गया था, आई कैन से इट फॉर श्योर, मगर ये ठहरा एक क्रॉनिक बैचलर। अच्छा भाई अलाउद्दीन ये क्या किस्सा है? सर बात सारी ये है कि बड़ी ही जिद्दोजहद और मेहनत करके खून पसीना एक करके गोरों को इस मुल्क से बाहर निकाला, अब पकड़ के वापस ले आओ कोई ठीक बात तो नहीं है ना सर? वैसे अलाउद्दीन अगर तुम एक गोरी ले भी आते ना तो हमारा मुल्क फतह ना कर लेते। But sir, he has said something very, very true. गोरियों में हमारे पाकिस्तानी ख्वातीन वाली वफा कहाँ? तो इतना अरसा हमारे इंतजार में नजर बिछाए हमारे घरों की, हमारे बच्चों की और हमारी इज्जत की निगरानी करती हैं। बिल्कुल ये बात 100% दुरुस्त है, ये वफा कहीं और नहीं मिलती, सलाम है इनको। लेकिन हंगोर भी तो फ्रेंच है, इसका क्या? सर उसका दिल पाकिस्तानी और उसके दिल में हम, उसकी वफा पक्की देसी है सर। सलाम साहब जी। वालेकुम अस्सलाम जी, किसे मिलना आपको बाबा जी? ओ जी मेरे पुत्र का नाम गुलशेर है, नेवी च काम करता है। गुलशेर की गल है, तुसी सोची पै गए? ऐ तुसी मेरे पुत्र नु नहीं जान? मेरा तो पूरा पिंड जानदा है। ओए जदों पिंड आंदा है ते ओदी टोरी वखरी हुंदी है ढोल सिपाही दी। अच्छा अच्छा वो गुलशेर, ठीक है मुलाकात करवाते हैं आपकी, आप ठहरे इधर ही जी। डब्बा ना पट माही डब्बार वे ना तंग रहंदा, तंग रहंदा तंग रहंदा, विच परदेसा दे दिल शोदा तंग रहंदा, डब्बा ना पट माही डब्बार वे। काम बड़ा का जाके मेरा देखते नहीं हो सकता तो क्लास। क्या हो गया, इतना गुस्सा क्यों कर रहे हैं? भाई ऐसे मुंह तो ना फुला, जीत क्या दिन है? मैंने तेरे लिए मजेदार खाना नहीं बनाया, तुझे टप्पा नहीं सुनाया? ओ मेरे नसलों पे एहसान नहीं किया तूने, हट पर हट। बड़ा ही ना शुक्र है भाई तू। अब आ सुन सही तरह साफ करी, वैसे ही खाने में तूने बहुत मिर्ची डाली है, अब पूछेंगे ना साहब किसने तोड़ा है, बताऊंगा तूने तोड़ा है। गुरचर देख तो सही कौन आया जरा तुझसे मिलने। कौन आएगा मुझसे मिलने यार, देख ले खुद ही आके। ओ आ रहा हूं यार, खबर लेता हूं आके। कौन है बता?
ये रेडियो पाकिस्तान है, रात के 9 बज रहे हैं, आप सुन रहे हैं खबरनामा। आज मुल्क भर में ईद उल फितर मजहबी जोश व खरोश के साथ मनाई गई। इस मुश्किल और आजमाइशी वक्त में अवाम ने इस त्योहार को मुत्तहिद होकर मनाया। दावत अच्छी हो गई ना आज? थैंक यू। इन्हें देखें, ये तो यहीं सो गई। इत्तलात के मुताबिक भारतीय फौज मशरकी पाकिस्तान में मुसलसल दरअंदाजी करके वहाँ के इलाके के हालात खराब करने की कोशिश कर रही है। इन हालात में जंग गैर मुतवक्को है। थक गए होंगे आप। मज़ीद इत्तलात के मुताबिक भारत ने मगरबी पाकिस्तान की सरहद के करीब फौज की भारी नफरी तैनात करना शुरू कर दी है। भारतीय बहरी बेड़ी की पेशकदमी की खबरें भी मौसूल हो रही है। किसी भी वक्त कॉल आ सकती है। बेटा, तुम्हारे सब साथियों की शादी हो गई है, तुम भी अपने बारे में कुछ सोचो। या अपनी माँ को पोते पोतियां खिलाए बगैर इस दुनिया से रुखसत करने का इरादा है? अल्लाह ना करे माँ जी, कैसी बातें कर रही हैं आप? और अभी तो जंग के आसार बन रहे हैं, आपको मेरी शादी की पड़ी हुई। खुदा खारत करे इन वर्दूतों को, शरारत का कोई मौका हाथ से जाने ही नहीं देते। ये हमेशा ही ऐसा करते हैं, हमारे त्योहारों पर ही शरारत करते हैं। उनको लगता है कि हम कभी तो उनको गाफिल मिलेंगे। भूल है उनकी, हम मुसलमान पाकिस्तानी मुजाहिद हैं, अपने फर्ज से एक लम्हा भी गाफिल नहीं होते। अभी तो रिश्तेदारों से भी मिलना मिलाना था, शायद तुम्हारे लिए कोई लड़की पसंद आ जाती। ईद का मौका था, सुकून से गुजर जाता तो अच्छा होता। आप फिक्र मत कीजिए, वो हमारी ईद खराब करेंगे तो हम खामोश बैठे रहेंगे। बस आप दुआ कीजिए। मेरी दुआ तो हमेशा तुम सबके साथ है बेटा। अल्लाह ताला तुम्हें और हमारे मुल्क को सलामत रखे। आमीन। Yes. Assalamu alaikum sir, it's Lieutenant Mazam, duty ORO sir. Yes, Mazam. Okay, arrange a briefing for officers as soon as possible. तो ही तो कहता था अफसर हो या जवान, कम ते सारे हों दा एक ही है, वतन दा पहरा। इधर मैं आई हूँ और उधर आप जा रहे हैं। क्या करूं, जाना तो पड़ेगा ना, कॉल ऑफ ड्यूटी है। अल्लाह की हिफाजत और पनाह मेरी।
अल्लाह तुम्हारा हामी हो, नासिर हो। मैं जा रहा हूं, दुआ करना। तू बड़ी लड़ाई लड़ने जा रहे हैं जड़ी, मैं दुआ करा। वैसे भी कुछ ही दिनों की बात, मैं वापस आ जाऊंगा। अगर नहीं आ सका तो मेरे बच्चे का ख्याल जरूर। नेवल ऑफिसर की वाइफ ना ख्याल रखना चाहती, वो बच्चों का भी। बुचेर गड्डी आ गई है, हमें फौरन डॉकयार्ड पहुंचना। सर, इंडियन नेवी मशरकी पाकिस्तान में हमारी मर्चेंट शिप्स के लिए मुसलसल मुश्किलात पैदा कर रही है, ताकि वहाँ की इकोनॉमिक एक्टिविटी को ज़्यादा से ज़्यादा मुतासर कर सके। समंदर पे इंडियन फ्लीट की पेशकदमी उनके जारहाना अजायम को वाजे कर रही है। इट डजंट कॉरस्पॉन्ड टू नॉर्मल पीस टाइम डिप्लॉयमेंट। जेंटलमैन, द इंडिकेटर्स ऑफ वॉर आर वेरी ऑब्वियस। यू आर एब्सोल्युटली राइट सर, गिवन द सर्कमस्टांसेस हमें भी अपनी तैयारी मुकम्मल रखनी चाहिए। आर यू रेडी करामत? यस सर। सर, गाजी, मांगरो और शुशक पहले ही अपने अपने मिशन पर हैं। जो सूरत हाल बन रही है, हंगोर को भी दुश्मन के पानियों में पहुंचना होगा। इट्स हंगोर्स टर्न सर। वेरी गुड। तस्नीम, गियर अप एंड गेट रेडी। बहैसियत कमांडिंग ऑफिसर हंगोर, आपको एक अहम जिम्मेदारी सौंपी जा रही है। गाजी, शुशक एंड मांगरो आर डिप्लॉयड in their designated areas. Hangor will have to join the hunt. So we are ready and prepared. Inshallah, submarine force ka ek ek fard is farz ko sar anjaam dene ke liye tayar hai. In fact, hame fakhr hai sir ke Allah Taala ne hame is task ke liye chuna hai. So the enemy may be strong and they may have more weapons of war, but we will take the battle to her waters. Hum dushman ko uske paniyon mein mehdood rakhne ki puri koshish karenge sir, inshallah. Mujhe aap se isi jawab ki umeed thi, commander sahab. अल्लाह आपका हामी और नासिर। जंगी सूरत हाल को सामने रखते हुए मुझे ये कहने में कोई आर नहीं है कि हंगोर का ये पेट्रोलिंग मिशन कितनी अहमियत का हामिल है।
हमारे पास वो ताकत है जो दुनिया के ताकतवर से ताकतवर दुश्मन के पास भी नहीं है। यस सर, हमारा जज्बा ईमानी और हमारी काबिलियत। यस सर, क्या इस लम्हे हम फिर से ये अहद करते हैं जो वतन अजीज की राह में हमारी जाने दुश्मन के मजमूम इरादे कभी पूरे नहीं होने देंगे। Permission to board the submarine, sir. Permission granted. You can board the submarine. Gentlemen. कभी कभार मैं सोचता हूँ कि हमारे लिए दुश्मन से बड़ी महबूबा कोई नहीं होती। नजरों से ओझल रहे तो करार नहीं आता और मिलाप के लिए उसे कहाँ कहाँ नहीं ढूंढना पड़ता। सर, इश्क तो इश्क है, नचाएगा भी, घुमाएगा भी और मिलाएगा भी। ये अलग बात है कि इस महबूबा के मिलने के बाद इसका हशर हम क्या करेंगे ये दुनिया देखेगी। स्पेशल सी ड्यूटी मैन क्लोज अप। Special C duty man, close up. Special C duty man, close up. All personnel man their stations. Report readiness to control. All personnel man their stations. Report readiness to control. Section C SSD, close up, sir. Half zone SSD, close up. Denial, station band. Captain in the ops. Captain sir, submarine is at the diving area. Okay. Submerge the boat to periscope depth. Submerge the boat to 14 meter. Bismillahirrahmanirrahim, dive, dive. Bismillahirrahmanirrahim, dive, dive. Clear the bridge. Clear the bridge, roger sir. Upper hatch tight, sir. Bismillah. Dive! Dive! Set depth 14 meter, 5 down 14 meter. Set depth 14 meter, 5 down 14 meter. Captain sir, depth 14 meter. Roger that. Close lower hatch. How's the trim? Zero bubble, zero planes? Zero bubble, zero planes. Yes, sir. The boat is trimmed. Okay. Let's proceed deep to 5-5 meters. 5-5 meter, 10 down, 5-5 meter. 5-5 meter, 10 down, 5-5 meter. Hangor ke farz shinas jawano. के लिए हम सब ने सबमरीन सर्विस ज्वाइन की थी। जंग हम पर मुसल्लत की जा रही है और हमने हर हाल में अपने मुल्क के दिफा को नाकाबले तस्खीर बनाना है। इंशाल्लाह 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 पत्थर हटाते नहीं लिख दे
کے لب دکھرے بازار کھڑے پتر ہٹاتے اوہ رام سے ہو پائی رام سے رکھو تے پانی زخیرہ کیا ہوا ہے ختم نہ کر دیں اسے حوصلے سے استعمال کر اسے حوصلے سے تم بھی مجھے ہی کوسو ابا جی کی طرح تو بھی بالکل بچہ بڑھ گیا اپنے پیو کی طرح گل پتہ کیوں تینوں نے اپنے پیو کو اچھی طرح سمجھانا چاہیے تھا یہاں پہ کوئی چھوٹا بڑا نہیں ہے سب بہن ہے سی او صاحب بھی میں بھی اور تو بھی کسی کا بھی گوجے کے بغیر گزارا نہیں یہ بات ابا جی کو کون سمجھائے گا سمجھنا میں چنگی طرح سمجھنا تیرا جڑا پیو ہے نا وہ تجھے ہیرو دیکھنا چاہتا ہے پر آج تک اس نے جتنا بھی ہیرو دیکھے ہیں یہاں تو ان کے ہاتھ میں بندوق تھے یہاں تلوار تھی ہمارے جیسے انہیں کوئی بھی نہیں دیکھا پر ہمارے سب دوست ہیں نا سارے ہیرو ہیں سارے اہم ہیں کوئی کسی سے کٹ نہیں بس تو دل لگا کے کام کر واپسی بھی اگر تیرے پیو نے تجھے سلوٹ نہ مارا تو میرا نام بدل اوئے بھائی ہو میری بات سمجھ میں نہیں آتی پانی کا ذخیرہ کیا ہوا ہے آرام سے ماما پاپا ہم سے ملے بغیر ہی چلے گئے اب میں ان سے بالکل بات نہیں کروں گی جب آئیں گے تو آپ دونوں سو رہی تھی جب پاپا گئے تھے آپ کو پتا نا پاپا آپ سے کتنا پیار کرتے ہیں وہ کتنے اداس ہوئے ہوں گے جاتے ہوئے کچھ بھی ہو جب وہ مجھے بڑا سا ڈال ہاؤس لے کے دیں گے تبھی میں ان سے بات کروں گی بس ہاؤ گریڈی یو آر ناٹی بچہ دعا کرو خدا انہیں ان کے مقصد میں کامیاب کرے اور وہ خیریت سے واپس گھر لوٹ آمین چائے پیو میں کنور آنٹی کو تھوڑا ٹائم دے دوں بہت یاد آ رہی ہے نہیں بس ایسے ہی پتہ شروع شروع میں بھی ایسی اداس ہو جاتی پھر ایسا عادت ہو جاتی جب وہاں سے فون بھی نہیں آ سکتا کوئی خط کوئی پیغام تو کبھی کبھی ایسے لگتا ہے یا تو وہ خلا میں ہے یا میں خلا سے پھر کوئی تار آ جاتا سب مرین سے نہیں آتا جب آتے ہیں تو خود ہی آتے پیغام بھیجیں گے تو کیا دشمن کی پکڑ میں نہیں آ جائیں گے بہت ہی صبر والا کام ہے یہ تو ہے سب مرینرز کے ساتھ ان کی فیملیز کو بھی صبر کی اچھی خاصی پریکٹس ہو جاتی پریکٹس تو میری بھی ہو رہی ہے اچھی طرح پتہ نہیں بچے کی پیدائش پہ وہ ہوں گے بھی یا نہیں پتہ میری چھوٹی کی بار نا انہیں پتہ ہی نہیں تھا کہ ان کی بیٹی ہوئی ہے میں جب بھی تانا دیتی ہوں تو مجھے کہتے ہیں کہ اللہ کا شکر ادا کرو کہ تم روز میں اپنے سامنے بڑھتے ہوئے دیکھ رہی ہو میں نے تو اتنا اتنا یا پھر اتنا دیکھا تم اداس نہ ہو میری مانا تو جب وہ واپس آئیں گے نا تم دیکھنا تمہاری یہ اداسی یہ دکھ ایک منٹ میں چھمنتر ہو جائے گا اصل مزہ تو جدائی کے بعد ملنے گا نہیں Prepare to snorkel, engine one. Prepare one engine for snorkel. Prepare for snorkel, one engine. Prepare to snorkel, one engine. Commence snorkeling, commence snorkeling. Starting starboard. Starboard engine started condition normal. Snorkeling commence on starboard engine condition normal. Line up induction. Engine one ready to snorkel, sir. Engine one ready to snorkel, sir. Sonar.
Sir, sonar clear except fish noise on bearing 285, sir. Roger that. Proceed to 14 meters. Set depth 14 meters. Pan up 14 meter. Any contact on sonar? No, sir. Except fish noise on now on bearing 321, sir. Cap 26 meters, sir. Roger. 24. 22. 20. 19. 18. 17. 16. 15. 14. Scope clear. Scope clear, Roger, sir. Scope clear, sir. One round completed, sir. No close contacts. No close contacts. Second round completed, sir. No visual contact. No visual contact. कहते यू गॉट इट माय पॉइंट माय सन सर ही वाज अ वेरी फनी मैन आई मस्ट से कि यू वेरी लकी यू नेवर सर्वड अंडर हिज कमांड सर पॉसिबल कांटेक्ट ऑन बेयरिंग 043 दैट्स व्हाट द कांटेक्ट क्लासिफाई द कांटेक्ट बेयरिंग बग नो बेयरिंग 045 सर सर पॉसिबल कांटेक्ट वॉच इट कॉल द कैप्टन Yes. Sir, possible contact with the warship? Captain in the ops. Contact on bearing 045. Possibly a warship, sir. Further classification? Further classification, Roger, sir. Sir, contact on bearing 045. Classified as a warship, single shaft, five-bladed, making 140 RPM, speed 17 knots, with TPK head, sir. Plot and estimate contact. The signature indicates Indian Naval Warship. Sir, contact on port ball 050, distance 12,000 yards. So with the current speed, we will be right underneath these Indian ships after about 7 minutes. Kitne jahaz hain? No contact painting on sonar, sir. Sound action stations. Sound action station. Hands to action station. Hands to action station. Action station close up, sir. Orb zone, action team close up. To warship, sir. Northerly direction. Seems like they are heading for Karachi. हमें foreign naval authorities को inform करना चाहिए. Sir, इस वक्त हम best position पर. जहाँ से हम बासानी fleet को तबाह कर सकते हैं. Sir, मेरा भी ये ख्याल है. मुझे लगता है हमें ये मौका जाया नहीं करना चाहिए. It can be complete havoc for them. Gentlemen, let's not forget, we have not received orders to engage.
और अगर हमने पहला वार किया तो ये एक्ट ऑफ वॉर कंसिडर किया जाएगा सर लेकिन ये बेहतरीन चांस है और इंडियन नेवी भी तो हमारे मर्चेंट शिप्स के लिए रुकावट बनती आई है आई थिंक वी शुड नॉट मिस दिस चांस सिर्फ एक चांस के लिए और एक कम जर्फ दुश्मन की नकल में हम अपने असूलों को नजरअंदाज नहीं कर सकते Inform HQ there's a fleet headed towards Karachi and prepare the enemy contact report. Roger, sir. وعلیکم السلام ہنگور سے رپورٹ ہوا ہے کہ انڈین نیوی کے دو شپس جو ہیں وہ کراچی کی طرف ممکنہ حملے کے لیے بڑھ رہے ہیں پٹ می تھرو ٹو چیف یس Prepared to counter. The time has come. Immediately issue instruction to all authorities. Sir. साथ में port के अतराफ जितनी भी naval residences हैं, उनको खाली करवाएं. जल्दी. Aye, aye, sir. क्या हो रहा है किस चीज की आवाज है नहीं कुछ नहीं बेटा आप बैग पैक करो अपने मामा हम बुक्स क्यों बंद करें हम तो होमवर्क कर रहे हैं मामू की तरफ जा रहे हैं वापस आके पढ़ लेंगे ना छोड़ दो कोई बात नहीं है बाद में आके कर लेना आ जाओ Off-stream temperatures rising. What's the status of air conditioning? Sir, fault identify ho gaya hai. Dono AC switch off kar diye hai. Centralized cooling system ke pipe mein major leakage ho gayi hai. Roger that. Kya hua? Sir, centralized cooling system ke pipe mein leakage ho gayi. Isliye dono AC switch off karwa diye. So, kitni der mein ye fault rectify hoga? Sir, major defect hai. Marine ke air condition puri tarah se mutasir ho gaye. Weapon system or sensors ki performance degrade ho sakti hai. You mean combat capability is compromised? Yes, sir. Okay. So, major defect hai kya hua? Nothing is impossible for my crew.
ہمیں اپنی انتہائی قابلیت کو استعمال کرتے ہوئے اسے ٹھیک کرنا ہوگا, ابھی اور یہیں. لیکن سر اس کے لیے ہنگور کو سر فیس کرنا پڑے گا. دشمن کے پانیوں میں؟ یس سر. سر دیٹ بی ٹو رسکی. Do we have another option? No, sir. Well, then it is too risky. Lekin hum is defect ke sath operate nahi kar sakte, ye aap sab bhi jante hain. And that might put the entire mission in jeopardy. So we'll have to do this, gentlemen. We'll have to do this right here, right now. Prepare for rectification. And prepare to surface. Roger. Roger, sir. آپ جب سب مرین میں ہوتے ہیں آپ کو تو وقت گزرنے کا احساس ہی نہیں ہوتا ہوگا. ہاں ٹھیک کہہ رہی ہیں آپ, نہیں ہوتا احساس. مگر ہم لائٹس کا کلر چینج کر کے آرٹیفیشلی دن اور رات کا احساس کریٹ کرتے ہیں. دن کے لیے سفید لائٹ اور رات کے لیے ریڈ. میں وہ بات نہیں کر رہی تھی. پھر آپ کو میں بھی یاد رہتی ہوں یا پھر پوری دنیا سمیت مجھے بھی بھول جاتے ہیں؟ اگر آپ کو بھول جاؤں تو اپنے کام کی قدر کیسے کر پاؤں گا؟ کس میں؟ اوہ جوسف, مسز نسیمہ کے ساتھ آپ ہیں؟ جی میم. مبارک ہو, ان کے ہاں بیٹا ہوا ہے. ارے ان کے ہسبینڈ ساتھ نہیں آئے؟ وہ اس وقت بہت اہم ذمہ داری میں باہر ہے. ماشاء اللہ. یس سر. کتنا ٹائم لگے گا سر؟ بس جلدی سے جلدی ٹھیک کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. وی آر ٹرائنگ آور بیسٹ. اوکے دیکھو, مجھے تمہاری اور تمہاری ٹیم کی قابلیت پہ کوئی شک نہیں ہے, لیکن یو نو ہم سرفس پہ ہیں. دشمن کی ایک نظر پڑی اور مشن ختم. ان شاء اللہ سر ایسی نوبت نہیں آئے گی. وی آر ٹرائنگ آور بیسٹ. Good. Carry on. Sir, میں بھی حاضر ہوں سر. میرے لائق کوئی بھی کام ہو, کوئی ایسا کام جس سے میرے ابا خوش ہو جائے بس. ارے کیسی بات کرے کچھ شیر, جو کام تم کر رہے ہو وہ بھی کام ہے اور انتہائی ضروری کام ہے. سر ہمیں سب مرین کے ادگرد کیموفلاجنگ کو کافی افیکٹو بنانا ہوگا, سو دیٹ وی کین ریسیو دی اینیمی, کیونکہ ہم سرفیس پہ ہیں تو کسی وقت بھی ڈیٹیکٹ. یس وی ابسولوٹلی مسٹ انشور کیموفلاج. لیٹس گو ڈسکس ود اٹ ایز ا ٹیم. بھابی آپ کا بہت بہت شکریہ, اگر آپ نہیں ہوتی تو پتہ نہیں میرے ساتھ. سب بھول جا, صرف ننی سی پیاری سی صورت کو دیکھو اور اس وقت کو امیجن کرو جب اس کے پاپا واپس آئیں گے.
पहली बार आके इसको उठाएंगे कैसा लगेगा? सब ठीक हो जाएगा सर. पाइप रिपेयर्ड. परमिशन टू प्रेशर टेस्ट द सिस्टम सर. परमिशन ग्रांटेड. चेक कूलिंग सर्किट एंड होल्ड मैक्सिमम प्रेशर. रोजर सर. सर सिस्टम होल्डिंग मैक्सिमम प्रेशर. गुड जॉब आसिफ. गुड जॉब काशिफ. थैंक यू सर. थैंक यू सर. PCR control. Fault has been rectified. Submarine is ready to die. Alhamdulillah. Chief Saab, mubarak ho. Jaan bach gayi aapki. Ji sir. Captain sir, the fault has been rectified. The submarine is ready to dive, sir. Shukr Alhamdulillah. Okay. Make ready to submerge report. Sir, make ready to submerge report. Make ready to submerge report, Roger, sir. Good job. लेकिन सारा पानी नहीं मुकाना मेरी सबमरीन का, समझा? यस सर. So, अब की बार तुमने मुझे बुलाया और वो भी यहां. क्यों? तुम्हें कोई मसला है? नहीं. तो फाइनली जनाब का इंटरेस्ट भी डेवलप हो ही गया हंगोर में. Do you remember that story of Arabian Nights? वो अल्फ लैला की शहजादी शहरजाद, वो रोज बादशाह को एक नई कहानी सुना के अपने शहर में जकड़ लेती थी. He was just so spellbound. या वो सिंबादी सेलर जिसके किस्से लोगों को हमेशा इतना मुतवज्जो रखते थे, इंटरेस्टेड रखते थे. ऐसे हंगोर की कहानी ने मुझे जकड़ लिया. कांट स्टॉप थिंकिंग अबाउट इट. आई वांट टू नो मोर अबाउट इट. मुझे इसके बारे में जानना है, पूरी कहानी सुननी है, और वो भी तुमसे पूरी कहानी. ऑलराइट, तो सुनो. हंगोर को मिशन दिया गया था कि वो बॉम्बे पोर्ट से बढ़ते हुए इंडियन फ्लीट को रोके रखे, आगे बढ़ने ना दे. इसके लिए उन्हें बॉम्बे पोर्ट के शैलो वाटर अप्रोचेस में ऑपरेट करना था, जिसमें एक सबमरीन का डिटेक्ट हो जाना बहुत आसान होता है. और सबमरीन का डिटेक्ट हो जाना यानी यकीनी मौत. Sir, contact on bearing 075. Probably warship, sir. Classify further. Further classify, Roger, sir. ये थे इंडियन एंटी सबमरीन वॉरफेयर फेरी जहाज कुखरी और किरपान, जो भूखे शिकारी कुत्तों की तरह हंगोर को ढूंढते
उसकी बू सूंघते फिर रहे थे। Prepare to come to scope depth. Roger sir, prepare to come to scope depth. 10 up 14 meter. Captain sir, sonar clear. Sir, ships are searching in the SW pattern. Are we going for the kill right now, sir? Not yet. जब तक उनकी लाइन ऑफ बेयरिंग के बिल्कुल सामने नहीं आ जाते, क्योंकि द बेस्ट पॉसिबल एंगल और डिटेक्शन का चांस कम से कम है। इंशाल्लाह वी विल सरप्राइज देम। From off stream and tube crew close up. Off stream and tube crew close up, sir. Roger that. Raising attack scope. Bearing? Sir, sonar bearing 070, sir. It's a bearing drawing left. This is the moment of truth, gentlemen. हमारे रब, ये अमल की घड़ी है। सुरखुरुई हमारा मुकद्दर करना और हक की राह में हमें इस्तकामत अता फरमाना। आमीन। All right, stand by, everyone. We're sending the enemy to abyss. Prepare to launch tube number one. Prepare to launch tube number one. FTR, prepare to launch tube number one. Prepare tube number one, FTR, Roger, sir. FCS, FTR, tube number one, prepared, sir. Tube number one, prepared, sir. Roger. Send standby to launch tube one. FTR sending SBL tube number one. SBL tube number one, FTR, Roger. FCS, FTR, tube number one, stood two, sir. Tube number one, stood two, sir. Final bearing, 065. Final visual bearing, 066. Distance to track? Distance to track, 7,000 meters, sir. Bismillahirrahmanirrahim. Shoot! Bismillahirrahmanirrahim, shoot! Snark controller achieved! Torpedo, torpedo, torpedo! Torpedo on bearing green, 120. Central bearing, 020. Torpedo on bearing green, 120. Central bearing, 020. Captain sir, weapon missed the target, sir. Prepare to launch tube number two. Right full rudder, change course. Let's follow the target. Rudder right full, sir. Sir, technically this is not the best firing position, sir. Yehi hamari kabiliyat ka imtihan hai. It is now or never. Prepare to launch tube number two. Prepare tube 2 for firing. FTR, prepare tube number 2 for firing. FTR, SBL tube number 2, FTR, Roger, sir. Tube number 2 prepared, sir. Roger, send standby to launch tube 2. FTR sending SBL tube number 2. Tube number 2 stood 2, sir. Bismillahirrahmanirrahim, shoot! Bismillahirrahmanirrahim, shoot! Bismillahirrahmanirrahim, tube 2, shoot! Officer report, sound action station. Lookouts, watch on green 120. Silence on the watch. हमें दूसरे जहाज से हिसाब किताब पूरा करना है. Prepare to launch tube number 3. Submarine attack था. किरपान को तुरंत घुमाओ. बम्बे की ओर. Roger sir. Tube number 3 prepared sir. Roger, send standby to launch tube 3. Standby to launch tube number 3. Sending SPL tube number 3. FCS FTR, tube number 3, stood 2, sir. Tube number 3, stood 2, sir. Bismillahirrahmanirrahim.
Shoot! Bismillahirrahmanirrahim, shoot! FCS FTR, weapon away, sir! Alhamdulillah, weapon away, sir! Roger. Captain, sir, weapon following the target, sir! इनकॉम्पिटेंट और काय हो तुम लोग, एक समरीन तुम लोग खोज नहीं सके, जो बन सकता है करो, मगर याद रखो वो समरीन वापस पाकिस्तान नहीं पहुंचनी चाहिए। डोंट वरी सर, विल नॉट लेट गो। शट अप एंड गेट लॉस्ट। क्या हुआ, रुक क्यों गए, इसके बाद क्या हुआ? उसके बाद हुआ चेस। भारतीय नेवी शिकारी कुत्तों की तरह हंगोर को तलाश कर रही थी, मगर बुरी तरह नाकाम हो रही थी। इंडियन शिप किसी अंधे शिकारी की तरह अंधेरे में तीर चलाती है, हंगोर पर डेप्थ चार्जर्स फायर कर रही थी। Break the ship for depth charges. All personnel brace for impact. Captain sir, no spaces are on bearing 045, sir. तीन दिन के ऑपरेशन में इंडियन नेवी ने 156 डेप्थ चार्जेस फायर किए। चार से पांच तो हंगोर के बिल्कुल 1000 मीटर के फासले पर खड़े, मगर खुदा को हंगोर की हिफाजत मकसूद। और फिर वो कहते हैं ना, उठ बांध कमर क्या डरता है, फिर देख खुदा क्या करता है। So have we destroyed the bloody submarine yet or not? सर, हमने पिछले 2-3 दिन में जितने डेप चार्जेस उस एरिया में फायर किए हैं, इट्स इम्पॉसिबल कि वो बचकर निकल जाए। उसका बचकर निकलना असंभव है। फिर ठीक है, जनता को मैसेज पहुंचा दें कि हमने पाकिस्तानी सबमरीन नष्ट कर दी। यही एक रास्ता है इस एम्बैरेसमेंट से मुक्ति पाने। इस समय हम आपको सूचित करते हैं कि कायर दुश्मन पाकिस्तान ने अंधेरे में हमला किया, हमारे 2 जहाजों को नष्ट कर दिया और हमने तुरंत जवाबी कार्रवाई करके दुश्मन द्वारा भेजी गई सबमरीन को वहीं के वहीं खत्म कर दिया। ये रेडियो पाकिस्तान है। भारतीय रेडियो इस वक्त पाकिस्तानी सबमरीन हंगोर को तबाह करने का प्रचार कर रहा है। इस वक्त पूरी कौम पानियों में मौजूद अपने मुजाहिदों की बाखैर और आफियत वापसी के लिए दुआगो है। साथ ही दुश्मन अपनी नाकामी की खबर खुद दे रहा है कि उसका एक बहरी जहाज हंगोर ने तबाह कर दिया। हंगोर की जानिब से अभी तक वापसी का कोई सिग्नल मौसूल नहीं हुआ।
This is BBC News. Indian Navy is claiming to have destroyed the Pakistani submarine PNS hangar in its search operation. According to the reports, there was a massive air search combined with surface ships which was led by the Indian fleet and indiscriminately dropping depth charges over the submarine. Uchi? Hangor se koi signal mausool hua? Nahi sir. Lekin bharti daavon pe etebar nahi kiya ja sakta. Zarur wo apne jahazon ki tabahi ki khifat matane ke liye koi dhong racha rahe hain. Mera khayal hai sir, hame mazid intezar karna chahiye. You are right. हमें मजीद इंतजार करना चाहिए। हंगोर के बच जाने की उम्मीद है? बिल्कुल है। सही सुना तुम्हें। इंशाल्लाह। हम इसलिए सब इकट्ठे हुए हैं यहाँ, जैसे वो सब सबमरीन पे। उनके लिए दुआ करते हैं जब तक वो खैर ऑफिस से वापस नहीं आ जाते। Take revenge. Gentlemen, the submarine's battery is almost dead. But we speed hargiz nahi badha sakte kyunki detect ho jayenge. Whatever we do now is our last chance. But what do you think? Hame kis taraf jana chahiye? Sir, इंडियन नेवी अभी तक हमें डिटेक्ट कर नहीं पाई है, इसलिए वो हमें कराची की तरफ ही फॉलो करेगी। अगर हम ऑपोजिट डायरेक्शन में चले जाएं, आई एम श्योर उन्हें पता भी नहीं चलेगा कि हम उन्हें डॉच कर रहे हैं। यू मीन टुवर्ड्स बॉम्बे? यस सर। दैट्स अ रिडिकुलस आइडिया। I like it. Masi, what do you say? Your call, sir. Captain ka ek galat faisla aur hum sab kisse ka parina ban jayenge. Allah mere is faisle ki laaz rakhna. Gentlemen, we live together. We're going to die together. खाने में क्या बना है सर? चावल। फिर वही चावल। कसम खुदा की मैंने घर जाके जो एक साल चावल की शक्ल भी देख लेंगे। जितना मैं सफाई पसंद था ना, उतना ही फंस गया हूँ सबमरीन में। मर्दों की शक्लें देख देख कर, उनके पसीने की बू सूंघ सूंघ कर सूंघने की हिस्सी खत्म हो गई है सर। माँ जी सही कहती है, अलाउद्दीन बेटा तू कर ले शादी। सर ऐसे माजरत के साथ, really sorry, लेकिन आप लोगों की ना शक्लें नहीं देखना चाहता मैं एक साल तक। अब्बासी सुन रहा है? तेरी शक्ल तो बिल्कुल ही नहीं देखनी मैंने। राजा सर, मैं तंग आ गया हूँ आप लोगों की कंपनी से। सर बहुत हो गई सर, enough is enough ना सर। क्रिस फ्रांस वाली गोली से राबता करें। सर So we have reached waypoint Alpha. Alhamdulillah, we are in Pakistani water. Gentlemen, this is your captain on mic. Hangor ke farsh shanas jawano, we have entered Pakistani waters.
پاکستانی پانیوں میں داخل ہو چکے ہیں اور خدا گواہ ہے کہ اگر وہ ہمارے لیے شہادت چنتا تب بھی ہمارے ہونٹوں پر اف تک نہ آتی مگر آج اس نے دوبارہ زندگی دی ہے تو ہمارے لب اس کا شکر ادا کرنے سے قاصر ہیں میرے لیے اس سے بڑی کوئی حقیقت نہیں کہ کامیابی انہی لوگوں کے حصے میں آتی ہے جو اس کی شدید خواہش رکھتے ہوں وہ اپنی بصیرت اور اپنے تدبر سے بہترین راستوں کا انتخاب کرتے ہیں اور جان فشانی اور کمال مہارت سے اپنی منزلوں تک پہنچتے ہیں رب کریم ایسے ہی لوگوں کو قوت بخشتا ہے اور وہ ہی سرخرو ہوتے ہیں میری کمانڈ کا ایک ایک فرد میرا مان ہے مجھے آپ سب پر فخر ہے غازیوں آپ سب کو بہت بہت مبارک ہو پاکستان زندہ باد نعرہ تکبیر اللہ اکبر سینڈ سگنل ٹو این ایچ کیو ہنگور از کمنگ بیک ماما کیا یہ سچ ہے کہ پاپا کی سفرین نہیں بیٹا جھوٹ ہے پروپوگینڈا ہے ایسا کچھ نہیں ہے اور کیا پاپا واپس آ جائیں گے دوبارہ ادھر آ پاپا واپس آئیں گے اور ضرور آئیں گے انشاءاللہ مجھے پورا یقین ہے آپ کو کیسے پتا میرا دل کہتا ہے پاپا پلیز ایک بار واپس آ جائے پاپا پلیز میں ان کو کبھی تنگ بھی نہیں کروں گی اور میں ان سے بڑا والا ڈال ہاؤس بھی نہیں مانگوں گی السلام علیکم سر سر وی ہیو جسٹ ریسیو اے سگنل فرام ہنگور اور اس نے دو اینیمی شپس کو انکاؤنٹر کیا ہے جس میں سے ایک کو ہٹ کیا ہے اور ایک کو کرپل کر دیا اللہ اکبر اللہ اکبر دشمن نیست و نابود ہوا کنگریجولیشن آپ کو بھی بہت بہت مبارک ہو اللہ کا شکر ہے کہ ہم وطن کے دفاع میں سرخرو ہوئے اور فخر کی بات ہے کہ ہنگور جو ہے غازی ہو کر واپس آ رہی ہے ناہید بھابی ناہید بھابی مبارک ہو کیا ہوا یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہنگور واپس آ رہی ہے واقعی یا اللہ تیرا شکر آپ سن رہے ہیں اس وقت ریڈیو پاکستان آج پوری قوم کے لیے مبارک دن ہے بھارتی دعوے جھوٹے ثابت ہو گئے ہیں پاکستانی سب مرین ہنگور اپنے دشمن کے مضمون عزائم ماکام بنانے کے بعد اپنے پانیوں میں بحفاظت واپس آ رہی ہے مبارک ہو مبارک ہو جھوٹے کا منہ کالا ہوا ہنگور واپس آ گئی جان بھی تیری مان بھی تیری
made this nation proud. Pakistan aapko salaam karta hai. Well done. My honor, sir. मुझको लौट के आना था इधर लब पे मिलता रहे खिलता रहे तेरी मोहब्बत फर्ज है मिट्टी का मुझ पे कर्ज है हमको होश था न सुबह का न शाम का माँ हमने सदका उतारा तेरे नाम का जान भी तेरी मान भी तेरा जान भी तेरी मान भी तेरा जान भी तेरी मान भी तेरा इनवाइट मिला था मैंने सोचा जाया नहीं करना चाहिए तुम ही ने कहा था ना ये अंगूठी और किसी के हाथ में नहीं जचेगी आज मैं तुमसे कहती हूँ तुम ये अंगूठी किसी और को पहना के तो देखो इतनी मेरी जरूरत जनाब लेकिन अभी नहीं पहले जिस काम के लिए आए हैं वो कर शादी معزز حاضرین اب میں درخواست کروں گا ہمارے مہمان خصوصی قابل احترام ہنگور وار ویٹرن ہلال امتیاز ملٹری ستارہ جرت انبار ستارہ بسالت وائس ایڈمرل جناب احمد تسنیم کہ وہ آئیں اور اس موقع کی مناسبت سے اپنے خیالات کا اظہار کریں بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم خواتین و حضرات میرا یہ ماننا ہے کہ تقدیر آپ کو کسی بھی بڑے معرکے سے پہلے تیار کر دیتی ہے ہنگور بھی ایسا ایک معرکہ تھا جو عسکری تاریخ میں ہے اور ہمیشہ رہے گا
हंगोर ने दुश्मन के घर में घुसकर उसके सीने पर वार किया था, उसके इरादों की धजियां उड़ा दी थी और उसका गुरूर खाक में मिला दिया था। और उस जर्ब को मेरे ख्याल से दुश्मन कभी ना भुला पाएगा। मेरा ये यकीन है कि सबमरीन फोर्स आज और हमेशा हमारे माथे का झूमर रहेगी, यहां और जहां जहां जो भी मुझे देख रहा है और सुन रहा है उसे इस हकीकत को अपनी सोचों का हिस्सा बना लेना चाहिए कि पाकिस्तान अमन चाहता है और अमन के लिए हमेशा हर मुमकिन कोशिश करता रहेगा। मगर दुश्मन कभी इसे हमारी कमजोरी ना समझे। अफवाजे पाकिस्तान बिलखसूस पाकिस्तान बहरिया का हर अफसर, उसका हर जवान अजमे अहन लिए किसी ऐसे ही दूसरे मौके और मार्के की तलाश में है और हर लहजा तैयार है। In the end, ladies and gentlemen, I will finish the proceedings by saying one final thing. We can, and we will. Pakistan Navy, Zindabad. Pakistan. Zindabad. तेरे नाम का जान भी तेरी